हेलो दोस्तों, मैं आज एक नई वीडियो के साथ आई हूँ। हमारे घर में सबको जुकाम और सर्दी हो रहा है, तो बाबा बोल रहे थे कि इमली का पत्ते का चटनी बना दूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। आप लोग सब इमली तो खाते ही होंगे, पर इमली का पत्ता कोई नहीं खाता होगा। पर इमली का पत्ता एक ऐसा दवा है सर्दी जुकाम का, जो आप लोग भी नहीं जानते होंगे। तो मैं यहाँ इमली के पत्ते को छील रही हूँ अच्छे से, फिर मैं इसे धो लूँगी। आप लोगों के आसपास इमली का पेड़ होगा, आप लोग भी ऐसे बना के खा सकोगे, क्योंकि बहुत हेल्पफुल होता है। जुकाम को अंदर से बाहर ले आता है, जो अंदर दब जाता है। देखिए मैंने यहाँ धो लिया है और मैं सूखी मिर्च ले लूँगी 4। चटनी जितना तीखा होगा उतना अच्छा लगेगा। सूखी मिर्च को आपको जला लेना है, ना कि उसको फ्राई करना है, और ना ही आपको हरी मिर्च लेना है। देखिए मैं यहाँ जला रही हूँ। आप लोग एक बार घर में खा के ट्राई करिएगा दोस्तों, बहुत ही हेल्पफुल होता है। जो जुकाम अंदर दब जाता है, कॉफ बाहर नहीं निकलता, उसको ये अंदर से निकाल लाता है। बहुत ही अच्छा होता है। देखिए मैंने जो इमली का पत्ता धो के रख दिया था, अच्छे से पानी निचोड़ के मैं ले लूँगी। थोड़ा सा ही पानी नहीं रहना चाहिए। मैं अच्छे से पीस लूँगी। ये छोटी छोटी चीज़ें बहुत बड़ा काम कर देता है। हम ज़्यादातर केमिस्ट से ही दवा लेके खाते हैं, पर उससे क्या होता है, जुकाम अंदर ही अंदर दब जाता है। पर ऐसे आप लोग अगर घरुआ टटका यूज़ करोगे तो बहुत ही हेल्पफुल रहता है। देखिए मैं यहाँ अच्छे से पीस लूँगी। मैंने 4 मिर्च लिया था, पर हमारा पत्ता थोड़ा कम था, इसी वजह से ज़्यादा तीखा हो जाएगा, बाबा नहीं खा पाएंगे। इसी वजह से मैंने 1 मिर्ची कम कर लिया था। हमारे घर में कभी जुकाम सर्दी होने पे दवा नहीं खाते हैं, ऐसे ही घरुआ टटका करके जुकाम सर्दी को बाहर निकालते हैं। देखिए मैंने यहाँ मिर्ची ले लिया और थोड़ा नमक और चीनी। मैं अच्छे से पीस लूँगी। दोस्तों यहाँ पे आपको पानी थोड़ा सा भी यूज़ नहीं करना है। अगर आपसे मिर्ची नहीं पीस रहा हो तो जो आप इमली का पत्ता पीस के रख दिया है, वो देखिए मैं यहाँ जो इमली का पत्ता मैंने पीस के रख दिया था उसके साथ मिला के अच्छे से पीस लूँगी, क्योंकि ये सूखा है मिर्ची, तो ये अच्छे से पीस नहीं रहा था, क्योंकि मैं यहाँ पानी भी यूज़ नहीं कर सकती। यहाँ पीस के रेडी हो गया है लगभग, फिर मैं बाबा को दे दूँगी। अब बाबा के मुंह से ही सुनना कैसा बना है। देखिए मैं बाबा को पत्ते में सर्व करूँगी। देखिए मैंने भी खाया था, क्योंकि मेरा भी सर्दी जुकाम हो रहा था। কেমন লাগলো খায়া? আমার খেয়ে খুব সুস্বাদু লেগেছে। সর্দি এখন পালাবো। সত্যি এখন পালাবো। देखा दोस्तों आप लोगों ने,
हमने कैसे दवा इमली के पत्ते का जुकाम खांसी का दवा बना के कैसे खाया हमने। मुझे अभी भी तीखा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी बना था। आप लोग भी घर में ऐसे बना के ट्राई कर सकते हैं। बाहर का दवा खाने से अच्छा है घर में ही घरुआ टोटका करके जुकाम को भगाया जाए। बाहर का दवा खाने से क्या होता है कि हमारा जो कॉफ है अंदर ही दब जाता है। आप लोग भी घर में ट्राई कीजिएगा। आज का ब्लॉग इतना ही। कल मैं और एक नया ब्लॉग के साथ आप लोगों के पास आऊँगी। और कैसा लगा हमारा वीडियो आप लोग कमेंट करना, लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।